let's start. So I said, when we hear algebra, things come in our mind like x, y, k, z square, a, b, c kind of. What are they? X, y, k, z square, a, b. They are called variable. How they are different than the constants? The only thing is, x can take any value. There is no boundation. Even the question changes, the x value changes. And that's why they are called variable. Based on scenarios, based on situations, these x, y, z can change their values. But they can be represented on the number line. Huh, they are not going to be beyond this. Like the way 0, 1, 2, 3 are there. Minus 1, minus 2, minus 3 is there. Similarly, somewhere the x, y, z is there. X, y, z bhi kahin na kahin inhi numbers line pe honge. So can we use some imaginary number? No. Whenever I need to display imaginary, I need to multiply iota. But the x is going to be a variable, that's going to be a real number. All the variables are going to be a real variables. So jabhi bhi baat hogi variable ki, to aapko default understanding leni padegi. These are nothing but the real variables. एनीथिंग वी डू, चाहे हम सवाल शुरू करें, सॉल्व करें, इवन आई सी ईच एंड एवरी चैप्टर इज नथिंग बट एलजेब्रा, इवन इंटायर परसेंटेज इज एलजेब्रा ओनली, बिकॉज वेन यू राइट एस पी इक्वल टू सी पी इन टू वन प्लस आर बाय पी बाय हंड्रेड, आई सी थ्री वेरिएबल्स एस पी सी पी एंड पी, इवन रेशियो ईच एंड एवरीथिंग, सो वेन एवर द इक्वेशन कम्स. Actually, that's nothing but algebra. But when we say algebra, when we study for the CAT, is the most important one. The largest set of questions could be asked after the arithmetic. Arithmetic has a largest set, but again, the algebra is going to be a second largest set of the question can be asked. And if you're good at it, you're good at other stuff also. So before I will start teaching, I will test all of you. I will test all of you on handling or variables. And this one I have already taken in some of the batches. So I think CAT A or something I have already taught. So those person has seen these questions, they will refrain from answering this. Matlab, they can just be like this. Obviously, questions padenge, they can revise. But if they have gone and they have asked question to them in the class, they will not answer. Otherwise, फिर पता नहीं चलेगा कि real answer देने वाले लोगों की difficulty क्या है. The moment you say it's very easy because already you have learned it. So those guys, I request to you, अगर आपने वो variable handling के questions आपने कर रखे हैं, पहले मैंने आपको पढ़ा. अगर मैंने नहीं पढ़ा, then you have all the rights to do. But if I have taught you in the class, then you will refrain from answering that. So what is that? So I said two variables and one variable say A is greater than B. That is a statement. In a statement, somebody says A is greater than B. You may ask, what is the value of A? I say A is a variable. Then what is the B? A is variable. Correct. Which kind of variable? Correct. It's a variable. So it's a positive or negative. Correct. It could be anything. So it's a fractional one. Correct. Answer could be anything. A, E, B and क्या है, मैं कहूंगा वेरिएबल. तुम चाहे कुछ भी होगा. सो स्टेटमेंट इज ओनली वन. बेस्ड ऑन दिस स्टेटमेंट आई एम गोइंग टू राइट सर्टेन कंक्लूजन्स. सो कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन वन, ए स्क्वायर इज ग्रेटर देन बी स्क्वायर. So based on statement, you need to tell conclusion is right or wrong. अभी आपको किसी को नहीं बताना. You need to write all of them. सभी एक साथ लिखना, then answer करना. So a square is greater than b square. अगर a b से बड़ा है तो a square b square से बड़ा होगा. अभी तुमको बताना ये conclusion right है या wrong. Right होगा तो तुमको tick mark करना है. Wrong होगा तो तुमको इसको wrong का tick mark करना है. तो अपनी copy पे ही कर सकते हो. राइट है तो ऐसा, रॉन्ग है तो ऐसा.
बट डिपेंड अपॉन राइट रॉन्ग क्या होता है इतना तो आप समझते होंगे. एनीथिंग इज वैलिड कॉल्ड राइट, नॉट वैलिड कॉल्ड रॉन्ग. सो राइट एंड रॉन्ग का डेफिनेशन यू ऑल नो. बट स्टेटमेंट ए ग्रेटर देन बी का पहला कंक्लूजन था ए स्क्वायर ग्रेटर देन बी स्क्वायर. सो यू कुड हैव स्टेटेड कि ये सही है गलत है. सो अपनी कॉपी में आप देंगे. सो आई एम गोइंग टू राइट फ्यू ऑफ देम, नॉट वन. सेकेंड वन, ए क्यूब इज ग्रेटर देन बी क्यूब. थर्ड वन, ए स्क्वायर इज ग्रेटर देन बी. फोर्थ, 1 by A is less than 1 by B. Fifth, root A is greater than root B. Sixth, 2 की power A is greater than 2 की power B. Seventh, 3 की power A is greater than 2 की power B. Eighth, 0.95 की power A is greater than 0.95 की power B. Ninth, log 1.5a is greater than log 1.5b. Tenth, log 0.9, log a base 0.9 is less than log b base 0.9. 11th, so log a base 2 is greater than log b base 2. तो ये आपको बताना है. 12th, mod a is greater than mod b. 13th, greatest integer a is greater than equal to greatest integer b. 14th, fractional a is greater than fractional b. 15th, sin A is greater than sin B. 16th, 3A is greater than 2B. Okay, anything else? That's it, I think. That's it. So anyone has any confusion? Anyone has any confusion in any of the statement? You can just put in the chat. Like what is A, what is B? This confusion you can ask. 13 and 14. 13 and 14 are the greatest integer function and the fractional function. Okay. A, B are variables. Ram Gupta, A, B are variables. Ab integer hai, nahi hai ab tumhara call. 13, 14, Akanksha is called a fractional greatest integer function. Kaise hota hai greatest integer function? अगर इसमें आपने 2.3 डाला है तो ये वैल्यू 2 देगा. और अगर आपने फ्रैक्शन फंक्शन में 2.3 डाला है तो ये वैल्यू 0.3 देगा. यानी इसका काम है ग्रेटेस्ट इंटीजर देना, इसका काम है फ्रैक्शनल वैल्यू देना. ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन इसको बोलते हैं. ठीक है, और कोई क्वेश्चन? हो गया, I think rest is okay for you. Now I am giving how much time? In 16 के लिए कितना time दिया जाए? इसको सही गलत लिखने के लिए how much time? Couple of you, just for time बता दो कितना दिया जाए. एक दो chat में one or two can just suggest me how much time I should give. Kusagra says 5 minutes. Oh, very good. 5 minutes. तो चलो मैं 5 मिनट ही देता हूं और मैं 2 मिनट एक्स्ट्रा भी देता हूं. Your time starts now. All of you. अब इसके बाद कोई भी क्वेश्चन मैं नहीं लेने वाला. सीधा आपको बताना है वो स्टेटमेंट सही है या गलत. आप अपनी कॉपी में लिखिए. मैं अभी एक क्रिएट कर रहा हूं जिसके ऊपर आपको मार्क करना होगा. आई एम जस्ट क्रिएटिंग समथिंग वेर यू कैन जस्ट फिल इट वेरी इजीली.
Okay. So what you guys has to write? What you guys has to write? How many are right? Wrong? Nahi. How many of statement numbers? Number 1, 2, 3 to 16. Just write in the chat. Which are going to be right? कौन कौन सही है? तो क्वेश्चन नंबर ऐसे मान लो लगता है कि वन सही है तो राइट वन, टू, बट यू राइट ओनली द राइट वन, लीव रॉन्ग वन. आई विल एज्यूम कि जो आपने राइट बता दिया उसके अलावा बाकी वाले रॉन्ग है. सारे नंबर एक साथ. उपासना, आई नीड ईच एंड एवरी, मतलब यू जस्ट लिस्ट डाउन, कॉमा करके लिख डालो ना एक, मतलब टाइप ऐसे मत करो. एंड इफ एनीबडी हैज ऑल राइट, I will ask him to explain, और उसका अगर reason सही हुआ तो he or she will get a prize. He or she will get a prize. All of you submit your answer. It will take time because there are 67 people, 66 people. So obviously I need to wait. You need to list down only right statement, only right. जो wrong होगा वो हमें लिखना ही नहीं है. Okay. हाँ, यू जस्ट शेयर द प्राइवेट. सो व्हाट आई डिड, मैंने अभी चैट में ऑप्शन आई हैव गिवन, यू कैन राइट टू होस्ट ओनली. सो ईच एंड एवरीथिंग इज कमिंग टू मी, इज एक्चुअली कमिंग टू मी. सो यू जस्ट सबमिट, कोई बात नहीं. इफ यू आर नॉट एबल टू सॉल्व, वी आर नॉट एबल टू टेक कॉल, नॉट अ प्रॉब्लम. बट जिसके सारे सही होंगे, ही और सी विल गेट अ प्राइज. बट सारे सही होने चाहिए. Okay. I hope Akanksha, if you are not listening my question, then I will say ki main fir se repeat kar raha hu. I have not said which is right or wrong. I said you just list down the question number which is right. Uske alawa baki main wrong manunga. Ananya, I can't read like this ki 15 also, तो आपको फिर से पूरा टाइप करना पड़ेगा, बिकॉज इन द सीक्वेंस योर मैसेज हैज गॉन. एक आंसर था, उसके काफी देर बाद तुम्हारा फिर आंसर आया. यस, नॉट अ प्रॉब्लम. यस, टूडे ड्यू टू द आउटसाइड द रेन एंड स्टॉर्म आर देयर, सो देयर मे बी अ प्रॉब्लम इन नेटवर्क. इवन माई साइड ऑल्सो देयर वॉज अ प्रॉब्लम. ओके, I hope you guys have written your answers. I'm going to. Ananya Chakravarti says,
ओके ओके सो दोज हु हैव नॉट सबमिटेड देयर आंसर आई एम जस्ट टेकिंग आउट बिकॉज ऑलरेडी वी स्पेंट लाइक 7-8 मिनट वहां दिया, फिर टाइप करने में भी काफी समय दे रहे हैं हम लोग. वंशिका फिर से आपने नहीं सुना. आई हैव नॉट सेड एनीथिंग लाइक दिस. आई सेड यू जस्ट मेंशन विच इज राइट कंक्लूजन बेस्ड ऑन स्टेटमेंट गिवन अबव. और मैंने ये नहीं बोला कौन सा रॉन्ग होगा, मैंने केवल ये बोला है कि कौन कौन से राइट है उनके नंबर्स लिख डालो. ओके नाउ यू कैन स्टॉप राइटिंग, नोबडी विल सबमिट आंसर नाउ. नाउ यू शुड वेट, पॉपुलेट नहीं करना है, अभी नहीं लिखना है, जस्ट वेट. व्हेन आई से वेट यू शुड वेट, आई एम जस्ट इनेबलिंग. नो वन राइट्स. So I have just taken out rice to chat anything. I said no, kuch nahi karna. Now I am going to mention which are right. Aur jisne sahi answer diya, pehle to wo unmute karke wo mujhe chat mein naam batayega, main usko unmute karunga aur uska logic samjhenge ki usne sahi kaha hai ya usne galat kaha. So which is the right one? तो सेकेंड वाला राइट है, विच इज राइट वन. फिफ्थ वाला राइट है, सिक्स्थ इज राइट, नाइन्थ इज राइट, टेंथ इज राइट, थर्टींथ इज राइट. ओके नाउ आई एम ओपनिंग अ चैट अगेन, चैट टू एवरी वन. सो आई हैव गिवन राइट टू चैट टू एवरी वन. एनी वन ऑफ यू हैज सेड टू सेकेंड, फिफ्थ, सिक्स, नाइन, टेंथ, थर्टीन आर द राइट स्टेटमेंट, रेस्ट आर रॉन्ग स्टेटमेंट. अगर आपने ऐसा कहा है जस्ट टेल मी योर नेम, आई विल सी इन द चैट रिटन एट द टॉप. इफ एनीबॉडी हैज सेड लाइक दिस, अगर किसी ने कहा है जस्ट पुट योर नेम. अथर्व शर्मा सेज ही हैज डन इट. ओके अथर्व, ऋषभ यू नीड टू चेक द कनेक्शन एट योर प्लेस. Things are right, I seems. Things are right at my end. Atharv, can you submit your... Atharv, I need to see. Atharv, you are from which batch? Can you just connect? You have just joined now, or you are from this center? Anyone feel he or she has done right? No one. By mistake. Okay. Anyone want to challenge? कि नहीं सर, आपने जो लिखा है ना उसमें और भी सही है. एनीवन वांट टू चैलेंज कि नहीं आपने जो लिस्ट लिखा है उसमें और भी सही है. जहां पे आई कैन से, अमन सेज यस आई कैन. अमन टेल मी विच क्वेश्चन नंबर यू वांट टू चैलेंज. अमन सिद्धार्थ नंबर बताओ, क्वेश्चन नंबर. अच्छा क्वेश्चन नंबर 5 यू से इट इज नॉट राइट. ओके थर्ड वन. Okay, go ahead. Seventh one. Okay. Sir, third. Okay. 12 and 15 bhi sahi hain. Okay. Abhi tak majedar nahi aaya. So now I am giving option to which, who's anyone who says third,
या मैं क्या करता हूँ, आपने जो भी बोला है ना, आई एम गोइंग वन बाय वन एंड आई एम जस्ट गोइंग टू प्रूव. ओके, नहीं कर सकते. ओके, सो somebody says 4 में भी चैलेंज है, 16 में भी लोग चैलेंज करना चाहेंगे. ओके, सो नाउ आई एम गोइंग टू गिव somebody a chance to speak and I'm giving a chance to Upasana. I have just given a right to you to speak. Now you prove how you say 11 is right. So the logarithmic functions, the graph, it goes upwards. So that's why I assumed it to greater than that. Okay. ठीक है. तो जो आपका assumption है, वो assumption always right नहीं होता है. इसलिए वो आप बाकी perspective नहीं समझ पाए. Okay. Let me see. I can give Akanksha right. Akanksha is reading quite number. Oh, I am giving unmute, but I don't know. She is not getting unmute. हर साउ से वन बी. ठीक है, तो ऐसा करता हूं मैं, आई एम नॉट इन अ पोजिशन टू एक्चुअली गिव अ चांस टू ऑल ऑफ यू. क्लास होता तो शायद बहुत बढ़िया डिस्कशन होता, बट अभी क्या है, अनम्यूट और म्यूट करने का जो गेम करने में मेरा ज्यादा समय लग जाएगा. सो आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन वन बाई वन. एंड देन यू कैन टेक अ कॉल अकॉर्डिंगली. एंड देन इन बिटवीन इफ यू वॉन्ट टू debate, you want to discuss, I'm ready for that. But whatever the number I have written, 2nd, 5th, 6th, 9th, 10th and 13th, these are the only rights, rest are wrong. And I'm going to prove. Okay. So one by one, I'm just going to put up. One by one, I'm going to do. First you need to understand what is right in the world. Duniya mein sahi kya hai? What is right? When somebody is said to be right, when it is always right. Anything is right, any person is right when he is always right. Who is honest person? Honest person kaun hai? जो अब तक ऑनेस्ट रहा हो. हु इज अ पर्सन हु इज अ मैन ऑफ कैरेक्टर हु हैज एक्चुअली लेड हिज लाइफ ऑन अ हाई मोरल वैल्यूज, बट ही और सी कैन बी रॉन्ग एनी वन पॉइंट ऑफ टाइम एंड यू विल बी कंसिडर एज अ रॉन्ग. इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट टू बी रॉन्ग इन द लाइफ एंड दैट्स व्हाई इफ एनी एट्रीब्यूट यू वॉन्ट टू हियर फ्रॉम द पीपल अराउंड, अपने दोस्तों के बीच में, घर में, कोई ऐसी बात जो आप चाहते हैं लोग आपके बारे में कहें, यू नीड टू डिस्प्ले योर बिहेवियर ऑल द टाइम. यू से आई एम वेरी सॉफ्ट स्पोकन पर्सन, बट थोड़ी देर में किसी ने कुछ बोला नहीं कि आप गुस्सा कर गए और फट पड़े. नो, यू आर नॉट अ सॉफ्ट स्पोकन पर्सन. यू शुड बी सेड टू बी सॉफ्ट स्पोकन ओनली व्हेन यू आर अ पर्सन ऑफ दैट काइंड. व्हाट इज रॉन्ग? Once wrong, you are wrong. एक बार गलत हो गए तुम, जीवन में कहीं भी एक बार भी गलत हो गए, I can tell you, it's very difficult to get out. Very, very difficult. Sometimes nearly impossible. You should be always be very careful.
एंड दैट्स व्हाई आई से सही रहना इतना आसान नहीं है. इट टेक्स करेज, इट टेक्स एफर्ट. मैथ्स ऑल्सो सेम थिंग. आई डोंट सी एनी डिफरेंट बिटवीन द मैथ्स लॉजिक्स एंड द लाइफ लॉजिक. मैथ्स में कोई भी चीज सही तभी होगी जब वो ऑलवेज सही होगी, और वो गलत कब हो जाएगी, जब एक बार भी गलत हो जाएगी. तो जहां जहां गलत होंगे वो मैं एग्जाम्पल लिख रहा हूं, फिर उसके बाद आई एम गोइंग टू स्टेट हाउ आई कुड हैव डन दिस क्वेश्चन विदाउट पुटिंग ऑफ द वैल्यूज, एंड दैट्स कॉल्ड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द वेरिएबल. अगर आपको वेरिएबल की अंडरस्टैंडिंग होती तो शायद आपको इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई समय भी नहीं लगता, एंड यू कुड हैव डन इन अ वन गो. बट अभी मैं एग्जाम्पल सेट कर रहा हूं. यहाँ पे ये जो नंबर लिख रहा हूं, यहाँ पे a ग्रेटर देन b, ये मैं लिख रहा हूं, यहाँ पे तुम्हें यूज करके देखना. माइनस टू इज ग्रेटर देन माइनस थ्री, आप चेक कर लेना ए स्क्वायर, तो ये गलत हो जाएगा, नहीं प्रूव होगा. ए क्यूब इज ग्रेटर देन बी क्यूब, यस इज राइट. दो जो सेट सेकेंड इज, थर्ड इज राइट, राइट द वैल्यू. वन बाई टू इज ग्रेटर देन वन बाई थ्री, आई होप यू आर क्लियर नाउ. 1 by 2 whole square is 1 by 4. 1 by 4 is not greater than 1 by 3. So it's wrong. Look at the fourth one. 1 is greater than minus 1. 1 is greater than minus 1. Ye dhyan rakhna, A is greater than minus B. A is greater than B ka concept leke chal raha hu. So let me see the chat also, because in between I need to. Anyone, अगर आपको लग रहा है थर्ड, आई थिंक आकांक्षा यू आर वेरी मच क्लियर अबाउट इट. शुभम, फोर्थ इज इट क्लियर? शुभम सिंह, थर्ड में, थर्ड सानिया ये बताइए, 1 by 2 is greater than 1 by 3. 1 by 2 का स्क्वायर क्या होता है? 1 by 4. 1 by 4 is not greater than 1 by 3. It is lesser. Okay. Fifth is right. Anyone want to comment on this? Ki fifth is right, nahi hai, wrong hai. Kisi ko aisa lag raha hai, koi logic hai, just write it down. Aaj hume yehi seekhna hai. Matlab aaj algebra ka koi main hi-fi cheez nahi padhaunga. But I'm going to tell you one thing, jiske basis pe algebra aapka bahut aasan hoga. Anyone want टू डिबेट कि जो मैंने लिखा है कि फिफ्थ इज अ राइट स्टेटमेंट, उसमें कुछ उन्होंने गलती पकड़ी हो? नहीं है तो मैं डिस्कशन में आगे बताऊंगा ही, बट इफ यू वॉन्ट टू, समथिंग इज देयर इन योर हेड, यू मे स्पीक, यू मे राइट इन द चैट, प्रॉब्ली आई ट्राई टू डिस्कस विद यू ऑल. बोलिए आकांक्षा. आई ट्राई टू अनम्यूट यू, बट समवेयर वो अनम्यूट नहीं हो रहा था, बिकॉज यू आर नॉट टेकिंग इट. ओके, नाउ यू कैन से, आई कांट से इफ एनीथिंग इज देयर. यस सर. सर, अगर नंबर नेगेटिव हो तो वो तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो हम ऐसी किसी सिचुएशन को कंसिडरेशन में लेंगे. ओके, तो मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं. मैंने आपसे कहा कि आकांक्षा ऐसा करो, यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ इन कोरियन. Can you do that? Can you introduce yourself in Korean? You can unmute. Let me see. Unmute kiya maine tumko. You can unmute. Yes, sir. Sir, nahi. Maine kaha, theek hai Akanksha, if you are not able to introduce yourself, you are not deserving candidate for being a manager. तुम मैनेजर नहीं हो, तुमको कैट की तैयारी नहीं करनी चाहिए, और मैंने क्लास से बाहर कर दिया. व्हाट डू यू से अबाउट मी? तुम्हारा स्टेटमेंट क्या होगा मेरे बारे में? कि ये सही मेजर नहीं था. तुमने मतलब सर को ये पता ही नहीं कि मुझे कोरियन नहीं आती, एंड यू कांट टेक टेस्ट ऑफ मी व्हेन आई एम नॉट हैविंग अ नॉलेज ऑफ इट. तो किसी भी व्यक्ति को, ये एक बहुत बड़ी विडंबना है आज के दिनों की, कि व्हेनेवर वी गो टू द इंटरव्यूज, एक नया ट्रेंड है, तुमको नहीं आया ऐसा सवाल पूछेंगे. बट माय पर्सपेक्टिव सेज, मैथ्स पर्सपेक्टिव सेज,
what do you know I want to ask question from there, so that I can understand how you analyze stuff. So when the root says they cannot accept the negative value, जब वो रख ही नहीं सकते तो उनकी टेस्टिंग क्या होगी, इसका मैं डिस्कशन करूंगा, बट अभी मैंने आपको एग्जाम्पल जस्ट दिया है. आई विल एलोबरेट, यू विल एबल टू अंडरस्टैंड. ओके, सो फिफ्थ में कोई डाउट नहीं है मेरे को. फिफ्थ में नेगेटिव वैल्यू रख ही नहीं सकते, तो रख ही नहीं सकते तो टेस्ट कैसे करेंगे? कोई आदमी आयोटा भी नहीं कर सकते. सोनिया ग्रोवर, आई विल शेयर द लॉजिक. Just wait. Iota क्या होता है, मैं ये भी डिस्कस करूंगा. Okay. Seventh one. किसी को अगर लग रहा है सेवेंथ वन है तो उसका एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं. A is -2, B is -3. तो ये -2 का मतलब क्या हो जाएगा, 1/9, और ये हो जाएगा 1/8. क्या ये ग्रेटर होगा? आंसर इज नो. इसलिए तो मैंने कहा वो सेवेंथ गलत है. ओके, इलेवेंथ में लॉग जब मैं बताऊंगा तो बहुत आसानी से बताऊंगा, ऐसे भी एग्जांपल्स देता हूं. ए इज 1/2, A is 1/2 and B is 1/4 इस क्वेश्चन के लिए. तो 1/2 होगा तो इसकी वैल्यू क्या होगी, -1, और इसकी वैल्यू क्या होगी, 2. 2 की पावर -1 हो गया ना, तो अभी तो सही हो रहा है. एक सेकेंड, अभी ये सही हो रहा है. 1/2 इज ग्रेटर देन 1/3, तो ये हो गया आपका लॉग. एक बार मैं थोड़ा चेक करके बताता हूं, थोड़ा डेटा रखना है मुझे. लेट मी पुट अप. -2. So -1 is going to be greater than -2. That's right. अभी ये सही दिख रहा है, अभी ये नंबर सही दिख रहा है. अब आप देखो, एक वैल्यू लो 2, एक वैल्यू लेता हूं मैं 2, ओ सॉरी यार, सॉरी, ये तो मुझे तो ये जब मैंने ये 1.5 लिखा था, आई थॉट ऑफ मैं क्या लिखना चाह रहा था यहां पे, इट्स माय बैड. एक्चुअली मेरे मन में ये था, क्योंकि ये लिखने के बाद मैं ये लिखता ही नहीं, बट अभी के पर्सपेक्टिव सही है. आप उसकी जगह पे ये लिख लेना, 11th की जगह पे थोड़ा मैं मिटा देता हूं, क्योंकि आप इसको नोट्स की तरह रख सकते हैं. व्हाट आई वांटेड टू राइट, बट क्या हुआ, मैंने लिख दिया उल्टा. तो log 2 बेस ए एंड log 2 बेस बी इसका पर्सपेक्टिव था, इसलिए मैं 11 थोड़ा मिटा रहा हूं, तो यहां पे रॉन्ग था. ठीक है ना, वो गलती वो लिखते वक्त. Once I have written 9, why should I write 11 in that base? So, वो अलग गलती था. ठीक था, ठीक है. Whoever says is a good one. मैं थोड़ा सा preconceived मेरा data था, मेरे दिमाग में कुछ और चल रहा था, and then I was writing this. Okay, 13th. इसमें देखो, -2 is greater than -3. -2. अच्छा, कैसे सही है वो तो बताऊंगा मैं, सही वाले तो सारे बताऊंगा मैं. राम आई विल डिस्कसिंग, अभी तो मैं गलत प्रूफ कर रहा हूं. -2 ग्रेटर देन 3, ये गलत हो जाएगा, ये सही है.
अब देखो यहां पे 1.3 इज ग्रेटर देन 0.9, बट जैसे फ्रैक्शन में डालोगे ये हो गया 0.3, ये हो गया 0.9, इट्स नॉट ग्रेटर, तो यहां से हम इसको गलत कर सकते थे, तो 14 भी गलत हो गया। 15th में साइन में तो 100% गलत होगा, साइन का नेचर तो बहुत बार अप्स एंड डाउन का होता है, तो वैल्यू बढ़ाने से लिमिट थोड़ी है, एक ही वैल्यू कुछ भी हो सकती है, और यहां पे आप नेगेटिव नंबर रख लो अपने आप ही ये गलत हो जाएगा। -1 इज ग्रेटर देन 1.1, सही है, 3 मल्टीप्लाई किया तो -3 हो गया, और यहां 2 मल्टीप्लाई किया तो -2.2 हो गया, अब ये क्या ग्रेटर होगा, आंसर इज नहीं, तो ये भी गलत हो गया। 15 में आपको डेटा बता देता हूं, साइन 60 डिग्री ले लो, साइन 60 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, √3/2, और साइन 180 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, साइन 180 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 0, तो क्या 0 इज ग्रेटर देन √3/2 है, नो, दैट्स व्हाई द आंसर इज कि वो रॉन्ग है, वो स्टेटमेंट सही नहीं है, वो सॉरी कंक्लूजन सही नहीं है। सानिया ग्रोवर इज इट ओके, ओके, सो नाउ आई एम मूविंग टू नेक्स्ट पर्सपेक्टिव वेयर आई वुड हैव मार्क्ड माय आंसर इन अ वन गो, कोई डिपेंडेंसी नहीं, कोई वैल्यू नहीं रखता, क्योंकि मुझे पहले से पता होता है कि इसमें क्या वैल्यूज रखनी चाहिए, इसको कैसे पर्सपेक्टिव, हाउ वी कैन डू दैट, हाउ वी कैन डू दैट, दैट्स कॉल्ड फंक्शन। Each and everything I have written that are nothing but a function. जैसे ये x square है, ये x cube है, ये a square है, ये 1/x है, ये root है, ये 2^x है, ये log है, ये mod है, ये greatest integer है, ये fractional है, ये sine का function है, ये linear function है. Each and everything are nothing but a function. First we need to understand what is function. Because function is going to be key when we deal Sandeep बताऊंगा, अभी मैं discussion कर रहा हूं, मैं बताऊंगा, मैं सबको बताऊंगा, सारे मैं फिर से define करूंगा, okay, so what is function, I say the function is a machine We take some input x and give some output y. That's what happens in any machine. Like your mobile, you subdue input, you get some output. Like your a charger takes some time. They have certain function. By which they convert AC to DC. You got a TV, you get some input, you get some output out of it. Even you make a program, that's called a function. You put some input, you get some output. Even you work in a certain role, that's called functional role. Us role mein wahi expected hai. So what is important in the function? You must have a clear understanding about your roles, your limit, what you want to do, what you can achieve. So I say now each and every machine had its own limitations. That is called function. Even somebody becomes CEO. CEO ka apna ek role hai. Agar maan lo CEO, मॉर्निंग आपके ऑफिस में आता है और सारे ऑफिस में क्लीनिंग का काम करता है, वन डे इज ओके, स्वच्छता अभियान का वो प्रचार करने के लिए कर सकता है,
बट ईच एंड एवरी डे ही डज, और बाकी चीजों के लिए वो मिलता ही नहीं है, यू विल से ये सही बात नहीं है. ईच एंड एवरी बडी इज असाइन सर्टेन रोल्स, उसकी एक लिमिट है. इवन अ पर्सन व्हेन यू ग्रीट, even a person when you greet, he or she should respond in a manner. तभी हम बोलते हैं कि वो आदमी भी सही काम कर रहा है. So it is said, each and every machine should be said to be working when we have a systematic. आउटपुट when we put input. यानी कोई भी चीज फंक्शन नहीं कही जा सकती अगर कुछ आउटपुट दे रहा है तो. आउटपुट भी सिस्टमैटिक होना चाहिए. जैसे एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं, लाइक समडे यू ग्रीट मी, तो मैंने कहा ओके गुड मॉर्निंग, आई से गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग. नेक्स्ट डे यू ग्रीट मी एंड देन आई सेड व्हाट गुड मॉर्निंग, यू कंसेंट्रेट ऑन योर स्टडी. नेक्स्ट डे अगेन यू जस्ट ग्रीटेड मी इन द मॉर्निंग, आई सेड डोंट विश मी एनी पॉइंट ऑफ टाइम वेन यूर यू मीट. Third day, fourth day, when you greet me, I started saying something unnecessary things to you. What you will say about me? You are giving some input, you are greeting me. But what I am giving output? It's like someday I am taking very good, some I am taking very, very different manner. You will say, I am not in a good mindset. तुम हमेशा अपने दोस्तों यारों के बीच में भी ये बात कहते हो. कुछ unusual लग रहे हो तुम. या अनयूजुअल लग रही हो तुम. व्हाई? बिकॉज आफ्टर सम टाइम वी अंडरस्टैंड ईच अदर, आवर रिलेशन बिकम अ फंक्शन. वी ऑल आर कनेक्टेड टू ईच अदर इन द फंक्शन. वी नो व्हाट इनपुट आई गिव, व्हाट आउटपुट आई गिव. द मोमेंट स्टार्टेड गेटिंग सम अननेसेसरी आउटपुट एंड इफ नॉट अ डिजायर्ड आउटपुट, वी से समथिंग इज बैड इन टू द फंक्शन एंड दैट्स व्हाट वी ट्राई टू करेक्ट. सो इफ तो फंक्शन को आप अगर एलजेब्रा के फंक्शन की बात करें, y equal to minus 2 की पावर x is a function or not? Answer से no. ये function नहीं है. फिर क्यों सर? देखने में तो y equal to fx दिख रहा है. There is no problem in it. But go on the logic. Go on the logic side. Minus 2 की पावर 1 minus 2, minus 2 की पावर 2 is going to be plus 4. And minus 2 की पावर 1 by 2, I got a number which is imaginary in nature. यानी ये मेरा फंक्शन क्या है? कभी पॉजिटिव नंबर देता है, कभी नेगेटिव नंबर देता है, और कभी ये नंबर इमेजिनरी टाइप, मुझे पता ही नहीं नंबर क्या देता है. दैट दीज काइंड ऑफ थिंग वी से इट इज नॉट वर्किंग एज अ फंक्शन. I hope you guys are listening. You are listening what I am saying. And इसके basis पे बड़े-बड़े questions करते हैं. Logic ऐसे ही चलता है. So this is not a function. और क्या है? So उसकी limitation को हम लोग domain कहते हैं. किसी भी function का एक limit होता है, उसको हम domain कहते हैं. और जो output वो create कर सकता है, उसको हम range कहते हैं. It is also stated each and every function should be tested within its domain. Then only we say the testing is right. अगर कभी भी किसी मशीन की टेस्टिंग उसके आउटसाइड डोमेन में करते हो, वो राइट टेस्टिंग नहीं की जा सकती. You can't say that function is not working. For example, if I bought a फ्लोर मील, मैंने आटा चक्की मशीन खरीदी और मैंने उसको 3 दिन बाद कॉल किया उसके मैन्युफैक्चरर को कि इट इज लाइक आई पुट अ मस्टर्ड बट आई हैवंट गॉट ऑयल, सो व्हाट मशीन यू हैव गिवन टू मी. द पर्सन सेड टू मी, सर इट इज नॉट फॉर मस्टर्ड. यू कांट से माय मशीन इज रॉन्ग. रॉन्ग इज एट योर पार्ट. Because you are putting a wrong input to it. You can't say machine is wrong. And when I said Akanksha,
to introduce herself in Korean, and when she has not introduced, I can't say she is bad at communication. I may say I have not given a right input to her. How can she actually give a right input? So that's a very, very important aspect. Each and every machine to be tested within its domain. किसी आदमी को चांद पे ले जाके मैंने बोला कि सांस लेके दिखा तू, अगर वो नहीं ले पाया बोला तू तो मजबूत ही नहीं है, that's not right, because we are born and we can acclimatize ourselves in the earth, not at the moon. Obviously we need space suit, we need oxygen mask and everything to survive. So we need to understand anything has to be right and wrong, it has to be the perspective. Many times people say you are right and wrong in a different perspective. Don't worry about it. You say this is what my limit is. That's what my domain is. If you are saying I'm wrong outside my domain, I'm don't worry about it. Agar Pakistan ko koi aadmi bolta Ramar is not a good man, hardly I care, because our domains are different. So my domain, I am responsible as a citizen, as an Indian, as a society, I need to behave. What people say about me, I hardly care. So that's where people used to live their life. That's where the functions also behave. अब देखो, अब मैं आ रहा ये सारी लिमिट एक और भी चीज इसमें दे देता हूं. फॉर वन इनपुट, ये सारे बड़े क्वेश्चंस को क्रैक करने के लॉजिक इसलिए इतना टाइम दे रहा हूं मैं. वन इनपुट शुड गिव वन आउटपुट ओनली. इफ एनी मशीन gives more than one output giving one input, that machine is called not working, not functioning. That is not the machine at all. That's not the function at all. For example, what is the value of root 4? It is plus 2. It is not plus minus 2. Kyunki root is a function, y equal to root x function hai. इसके अंदर मैंने 4 इनपुट दिया तो प्लस 2 ही आएगा, प्लस माइनस 2 आ ही नहीं सकता. एनीवन हु अंडरस्टैंड रूट 4 इज प्लस माइनस 2, एक्चुअली यू आर रॉन्ग एट द मैथमेटिकल पार्ट. एक्चुअली यू आर मेकिंग रॉन्ग इंटरप्रिटेशन ऑफ द फंक्शन. इट इज ऑलवेज प्लस 2. सिमिलरली अनदर एग्जांपल, यू गॉट अ मोबाइल एंड यू आर राइटिंग अ चैट. You press A, display was A. You pressed A, now it's B. You press A, again A. You press A, again B. You don't know what is going to come. Can you say your mobile is working? Can you say your mobile is working? Your answer will be no. Because you want to put input as A. You want to get an input as A, output as A. It may have happened, koi aisa इंटेलिजेंस का आदमी हो जो ए प्रेस करने पे बी डिस्प्ले करता हो, बी करने पे सी होता हो, कोडेड हो, दैट मे बी ऑल्सो राइट, बिकॉज ए के लिए बी आ रहा, बिकॉज आई हैव प्लान्ड मशीन फॉर दैट. सो व्हेन आई हैव प्लान्ड समथिंग आई हैव नो इश्यू, बट वन इनपुट के लिए एक ही आउटपुट आना चाहिए. इसलिए रूट 4 की वैल्यू ऑलवेज प्लस 2 होती है, प्लस माइनस 2 नहीं होती है. I hope you all guys have listened what I have talked about it. Ab iske base pe one by one I'm going to share. Okay. Next stuff. The first function is y equal to x square. So we need to understand what is the limitation of x square. Draw the graph of x square. It's a parabolic. What is seen? It is decreasing in negative side, increasing in a positive side. Agar aap decrease kar rahe ho, the moment you decrease, you can't say you increase the output, your input will be lower. Input jaise badhaoge, output kam ho jayega. Decreasing, isiliye negative side mein ye fail kar gaya. That's what, if I would have knew what is the x square as a function, तो मुझे कोई वैल्यू रखने की जरूरत नहीं पड़ती. एंड मेनी ऑफ यू आर रिटन वन इज राइट बिकॉज यू हैव नॉट अंडरस्टूड द फंक्शन वेल. तुमने क्या किया, पॉजिटिव में चेक कर लिया, बट तुम्हें यह पता ही नहीं था कि नेगेटिव में इसका नेचर डिक्रीजिंग का है. अगर फंक्शन का नेचर डिक्रीजिंग का है, इनपुट बढ़ाओगे आउटपुट कम हो जाएगा. बट व्हेन इट सेज ए ग्रेटर देन बी,
वी सेड ए स्क्वायर ग्रेटर देन बी स्क्वायर, कह रहे नॉट पॉसिबल, हो ही नहीं सकता, पहला. सेकेंड आ जाइए, सेकेंड वॉज एक्स क्यूब वाई इक्वल टू एक्स क्यूब का ग्राफ. वाई इक्वल टू एक्स क्यूब इज अज दिस लाइक दिस, पैराबोलिक ही होता है बट इस चेंजेज इज साइन एंड इज ऑलवेज इंक्रीजिंग. देखो वैल्यू आप कहीं भी बढ़ाते जाओ, वैल्यू बढ़ता जा रहा है, इंक्रीजिंग नेचर का है, इसलिए सेकेंड वाला हमारा सही हो गया था. कम टू थर्ड, थर्ड वॉज y इक्वल टू एक्स स्क्वायर एंड y इक्वल टू एक्स काइंड. जनरली क्या होता है, एक्स स्क्वायर x से बड़ा होता है, बट थिंक इन अ पर्सपेक्टिव ऑफ दिस, जीरो और वन के बीच में x की वैल्यू एक्स स्क्वायर से ज्यादा होती है. और यही लिए मैं एग्जाम्पल जो मैंने दिया था, इसी द एग्जाम्पल व्हाट आई गेव अ एग्जाम्पल फ्रॉम जीरो एंड वन ओनली, बट ये तभी बेहतर आप बता सकते थे व्हेन योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ y इक्वल टू x एंड y इक्वल टू एक्स स्क्वायर, y इक्वल टू x एंड y इक्वल टू एक्स स्क्वायर के बारे में आपको पता होता, राइट. फोर्थ वन क्या था, फोर्थ क्या था, फोर्थ वन वॉज वन बाई एक्स काइंड. दिस अ ग्राफ ऑफ वाई इक्वल टू वन बाई एक्स, ग्राफ इज डिक्रीजिंग इन नेचर बट पॉजिटिव साइड में सडनली उसका बिहेवियर चेंज हो जाता है. तो इफ यू टेक एग्जाम्पल फ्रॉम नेगेटिव टू नेगेटिव तो तुम बोलते सही है, अगर तुम लेते पॉजिटिव टू पॉजिटिव तो भी तुम बोलते सही है. जैसे मैंने एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव लिया, पॉजिटिव वाला हमेशा ही ज्यादा होता है, इसीलिए मैंने कहा था कि फोर्थ जो है रॉन्ग स्टेटमेंट है. फिफ्थ वन, y इक्वल टू रूट एक्स. अब जितनी बातें मैंने कही वो ध्यान देना है. पहला, व्हाट इज द ग्राफ फॉर दिस, सो लिमिटेशन फॉर रूट फंक्शन इज इट टेक्स ओनली पॉजिटिव वैल्यू एंड इट गिव्स ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू. ये इस फंक्शन का नेचर है. ये रूट जो होता है इनपुट भी पॉजिटिव लेता है, आउटपुट भी पॉजिटिव देता है. और ग्राफ का नेचर कैसा है, इंक्रीजिंग टाइप है. तो अगर मैं ए और बी रख दूं, ए बड़ा और बी छोटा, तो एफ ए और एफ बी की वैल्यू क्या होगी, कंपैरेटिव ज्यादा होगी. कैन आई पुट नेगेटिव वैल्यू, आंसर इज नो. जब ग्राफ ही नहीं है तो तुम टेस्ट क्यों करोगे. दैट्स व्हाई वी से the fifth is the right statement. Come to again. Okay, this is very very important. Very very important. So y equal to a ki power x said to be exponential function. While defining exponential function, I can say first a should be greater than zero, क्योंकि मैंने फंक्शन डिफाइन करते वक्त मैंने कहा था कि a नेगेटिव नहीं होना चाहिए and a should be not equal to one. a one हो गया तो एक्सपोनेंशियल किस बात का. When you draw the graph of exponential function, it is of two kind. एक तो ये बढ़ते हुए होगा y equal to a की पावर x when a is greater than one. y equal to a की power x when a is less than, क्योंकि a वन नहीं हो सकता तो क्या होगा, a वन से बड़ा होगा या तो छोटा होगा. तो दो ग्राफ हैं, but a greater than one में ग्राफ का नेचर इंक्रीजिंग नेचर का है, less than one में ग्राफ का नेचर डिक्रीजिंग नेचर का है. अगर आप इसको
ये बात तो अपने आप ही सही कहते, लेकिन ये गलत कहने के पीछे रीजन दिया हमने, क्योंकि जब आप ओके आई एम ड्रॉइंग हियर ओनली y इक्वल टू a की पावर x, यही कर लेते हैं. व्हेन यू ड्रॉ टू ऑफ द ग्राफ y इक्वल टू 2 की पावर x, y इक्वल टू 3 की पावर x, ये वाला 2 की पावर x है, ये वाला 3 की पावर x. सी दैट पॉजिटिव साइड में 3 की पावर x बड़ा था, लेकिन नेगेटिव में आते ही 3 की पावर x की वैल्यू नीचे चली गई. इसलिए हमने कहा था कि 7 जो है वो गलत है. ये गलत इसलिए हो जाएगा कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन में जब a लेस देन 1 होता है तो ग्राफ का नेचर डिक्रीजिंग होता है. अगर डिक्रीजिंग होगा तो इसकी वैल्यू ग्रेटर कैसे हो सकती है, इसीलिए ये गलत हो गया. ओके, कम टू लॉग फंक्शन. करे लॉग फंक्शन कहां से आया, y इक्वल टू लॉग ax, ये इसका डिस्प्ले है. फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड फ्रॉम वेयर इट्स कम्स. द ओरिजिनेशन ऑफ लॉग फंक्शन कम्स फ्रॉम एक्सपोनेंशियल फंक्शन y इक्वल टू a की पावर x. द मोमेंट यू पुट अ इनवर्स फंक्शन टू इट, इनवर्स फंक्शन क्या होता है इसको बेसिक्स आप ऐसे समझ सकते हैं. व्हेन यू डू x टू y एंड y टू x, दैट इज कॉल्ड इनवर्स. द मोमेंट आई राइट x इक्वल टू a की पावर y, दैट इज कॉल्ड इनवर्स फंक्शन. बट जनरली फंक्शंस आर डिफाइंड y इक्वल टू एफ एक्स टाइम. इसी फंक्शन को इसमें कन्वर्ट किया जाता है, यानी इधर यू राइट दिस और राइट दिस, बोथ आर द सेम. y इक्वल टू, कभी भी आप अगर लिख रहे हो y इक्वल टू log 2x, तो तुम लिख सकते हो x इक्वल टू 2 की पावर y. That you can write very easily. Both are the same, exactly same. No difference at all. No difference at all. So how the log has emerged? So log, when we say कि इसको मुझे y में convert करना है, तो हमने दोनों तरफ log a लिया. तो ये हो गया a base a y, that is called log x base a. But the limitation which exponential function has, jo iski limitation thi, that limitation will come as it is. To kya kya rakh sakte hum log, pehla a will not be equal to 1, second a should be greater than 0, third x should be greater than 0. Kyunki ab x mein bhi जो y है ना, एक्सपोनेंशियल का y देख लो, ऑलवेज पॉजिटिव. वही y तो x हो गया है, वही y x में कन्वर्ट हो गया है. इट मींस x इज ऑलवेज गोइंग टू बी ग्रेटर देन 0. दैट्स व्हाट द फंक्शन वी आर राइटिंग. टू काइंड ऑफ ग्राफ वी ड्रॉ. वन log x व्हेन a इज ग्रेटर देन 1. एक और ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं इसमें. This is also called log x base a when a is less than 1. तो जब log का base 1 से ज्यादा होगा तो graph का nature increasing होगा. But जब log का base 1 से कम होगा तो graph का nature decreasing होगा. Increasing वाले में मेरा statement and conclusion match करेगा. अगर मैं input बढ़ाऊंगा, अगर मैं इनपुट इंक्रीज करूंगा तो आउटपुट मेरा डिक्रीज होगा. सॉरी, इनपुट इंक्रीज करूंगा तो इनपुट मेरा बढ़ेगा. सिमिलरली यहां पर भी होगा, डिक्रीजिंग में रिवर्स होगा. इनपुट बढ़ाओगे तो आउटपुट डिक्रीज होगा. लुक एट इट, क्या क्या फंक्शन था. ये अपने आप ही राइट हो गया, 1.5 था, ये 0.9 था, इसलिए ये भी राइट हो गया था. क्योंकि 0.9 में वैल्यू डिक्रीज करेगी अगर इनपुट बढ़ाओगे तो,
एंड वो चीज इंडिकेटेड है, बट जब मैंने ये बेस वैल्यू में ए भी रखा है तो मुझे यही नहीं पता कि ये इंक्रीज का है या डिक्रीज का है। अब ए हो सकता है इसको डिपेंड कर रहा हो, बी इसको रिप्रेजेंट कर रहा हो, सकता है दोनों इसी को रिप्रेजेंट कर रहे हो, या दोनों ए बी इसको रिप्रेजेंट कर रहे हो, दैट इज डिपेंडिंग ऑन व्हाट काइंड ऑफ ए बी हैज बीन सिलेक्टेड। इसलिए इस वाले केस को मुझे गलत करना पड़ेगा। मॉड फंक्शन क्या होता है? मॉड फंक्शन देखिए, y इक्वल टू मॉड x डिफाइंड लाइक दिस, y इक्वल टू मॉड x डिफाइंड लाइक v शेप ग्राफ। इसको कैसे लिखते हैं? y इक्वल टू मॉड x, ऑल ऑफ यू आज के दिन के बाद आई एम गोइंग टू स्ट्रेट यूज दीज फंक्शन। तो कोई ये नहीं बोलेगा सर मॉड मुझे नहीं आता या लॉग मुझे नहीं आता। ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू डू डिटेलिंग ऑफ इट, डिटेल्स तो करेंगे बट बेसिक डिस्कशन तो मैं नहीं करने वाला हूं। एंड दैट्स व्हाई आई से अगर आपने आज की क्लास मिस कर दी तो आपको कायदे से अलजेब्रा की क्लास में बैठना ही नहीं चाहिए, बिकॉज द मोमेंट आई डू एनीथिंग एंड स्टार्टेड आस्किंग क्वेश्चन, ऑब्वियसली मैं उस समय जरूर आपको रिमाइंड करूंगा कि आप फर्स्ट क्लास में नहीं थे इसलिए आपको प्रॉब्लम हो रही है। सो वाई इक्वल टू मॉड एक्स फंक्शन का नेचर क्या है? पहली बात, इट इज एक्स व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन जीरो, इट इज माइनस एक्स व्हेन एक्स इज लेस देन जीरो। तो वाई इक्वल टू एक्स का लाइन देखो ये ड्रॉ किया है एंड वाई इक्वल टू माइनस एक्स का ग्राफ ये ड्रॉ किया है, क्योंकि जो कंडीशन कही है इसका नेचर क्या है? डिक्रीजिंग देन इंक्रीजिंग, डिक्रीजिंग एंड इंक्रीजिंग। इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट रॉन्ग होना ही था, इसलिए इसको रॉन्ग किया गया। किसी को भी बीच में सवाल होगा ऑब्वियसली वो पूछ सकता है। लॉग वाला मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा, पारितोष कर दूंगा, बट अभी के लिए आप ऐसा ग्राफ ड्रॉ करो कि कैसे मैंने इनवर्स फंक्शन क्रिएट किया है और कैसे मैंने लॉग की वैल्यूज को डिफाइन किया है, और दो लॉग के ग्राफ होते हैं, ये वाला पॉइंट वन होता है, लॉग नेगेटिव में हो ही नहीं सकता, यानी लॉग एज ए फंक्शन कभी नेगेटिव वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो कोई बोलेगा क्या वाई इक्वल टू लॉग ए बेस माइनस एक्स डिफाइंड फंक्शन है या नहीं? व्हाट इज योर टेक गाइस? log माइनस एक्स बेस ए इट इज अ डिफाइंड फंक्शन और नॉट? सोनक सेज नो, व्हाट अबाउट अदर्स? डिपेंड ऑन ए? नहीं नहीं, ए तो यहां पे रख दिया, तो ए तो log में जैसे एंट्री हो गई इसकी, तो पहला a विल नॉट बी इक्वल टू वन एंड a शुड बी ग्रेटर देन जीरो, ये तो सोचना ही नहीं है। यस आकांक्षा सेज व्हेन x इज नेगेटिव, क्योंकि आप लोग सबसे बड़ा बायस्ड होते हो, व्हेनेवर आई राइट माइनस एक्स आपको लगता है ये नेगेटिव नंबर लिख रहा हूं। नो इट इज नॉट नेगेटिव, इट इज नॉट नेगेटिव, व्हेन एक्स इज लेस देन जीरो माइनस एक्स इज द पॉजिटिव नंबर, आई कैन यूज द वैल्यू माइनस, यानी इसका ग्राफ है ये डिफाइंड फंक्शन है व्हेन एक्स इज लेस देन जीरो, तो कंडीशनल है, कंडीशनल है, डिफाइंड है कि नहीं? एकदम डिफाइंड है, क्योंकि जब log x में x लिख रहे थे तो हम डिफाइन तो कर रहे थे ना कि x ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, माइनस x में बोलेंगे x लेस देन जीरो होना चाहिए, यस डिफाइन फंक्शन है। अच्छा ठीक है, तो थोड़ा इसमें भी देख लेते हैं, a इज ग्रेटर देन माइनस a कैसा स्टेटमेंट है? राइट स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट? a इज ग्रेटर देन माइनस a राइट स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट? क्विकली, राइट स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट? संदीप से रॉन्ग, व्हाट अबाउट अदर्स? रॉन्ग, कांट से मीन्स रॉन्ग सुगंधा, अगर ये एक बार भी रॉन्ग हो गया तो ये कंक्लूजन रॉन्ग है। नो नो, व्हाट डिपेंड्स? नॉट डिपेंड्स, इट इज नॉट द राइट कंक्लूजन एनी पॉइंट ऑफ टाइम, विल से इट्स रॉन्ग, क्योंकि आप हर एक कंडीशन के लिए जब तक सही नहीं होगा तब तक ये राइट हो ही नहीं सकता। डिपेंड्स होगा तो बाद में बात करेंगे, अभी तो कुछ नहीं दिया तो अभी के लिए रॉन्ग है, डोंट बी। तो इफ आई से हाँ, क्योंकि नेगेटिव ए हो गया तो ये बात तो सही नहीं होगी। ओके, नाउ यू गाइज आर पिकिंग अप द कॉन्सेप्ट। ओके,
उसके बाद कौन सा फंक्शन है हमारे पास पढ़ने के लिए? ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो थोड़ा सा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के लिए एक और पेज क्रिएट करता हूं। y इक्वल टू ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब होता था जब 2.3 हमने डाला तो वैल्यू 2 थी, लेकिन अगर वैल्यू -2.3 डालता तो वैल्यू -3 होती। इसकी वैल्यू -3 होती, क्यों? क्योंकि -2.3 में -2 तो लिख नहीं सकते, -2 खुद ही बड़ा होता है और नंबर से बड़ा इंटीजर थोड़ी उसके अंदर एग्जिस्ट करेगा। 2.3 में 2 बड़ा नंबर है, अब मैं 3 थोड़ी लिख सकता हूं। मेरे अकाउंट में 100 रुपए है तो 200 रुपए थोड़ी खर्च कर सकता हूं। क्रेडिट कार्ड की बात नहीं हो रही, डेबिट कार्ड की बात कर रहे हैं। तो पॉइंट ये है कि -2 नहीं, तो इसीलिए -2.3 को नंबर के टर्म में लिखा जाए, सो 3+0.7 -3+0.7 लिखते हैं, इसीलिए इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर पार्ट -3 है। तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा? तो इसका ग्राफ बनता है ऐसा, 0 to 1 जीरो होता है, 1 to 2 2 1 होता है, 2 to 3 ऐसा नंबर होता है। इसको स्टेप फंक्शन कहते हैं। बट अगर y इक्वल टू फ्रैक्शनल x होता तो फ्रैक्शनल की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है। अब देखो 2.3 वाले में 0.3 होगी, लेकिन अगर -2.3 होगा तो यहां 0.7 होगा। जरूरी नहीं है कि फ्रैक्शन की वैल्यू उसके हिसाब से। तो जब इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं आप, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है, 1 तक जाएगा, 1 से ऊपर तो हो नहीं सकता ये। इसको बुश फंक्शन कहते हैं, झाड़ियों की तरह है, इसको स्टेप फंक्शन है, सीढ़ी की तरह है। बट सवाल में क्या पूछा गया था कि मॉडुलस ग्रेटेस्ट इंटीजर ए इज ग्रेटर देन एंड इक्वल टू, इक्वल साइन दिया हुआ है, यानी इसकी पॉसिबिलिटी है। अगर आप ए बी ले लो और यही ए है ये बी है तो ये दोनों बराबर भी होंगे, और जहां इधर ले जाओगे ए बड़ा होगा तो बड़ा भी हो सकता है, इसीलिए उसको सही कहा। लेकिन यहां पे देखो ए यहां पे है और बी यहां पे है। अब फ्रैक्शन फंक्शन के हिसाब से देखो इसकी वैल्यू छोटी होगी इसकी बड़ी होगी, इसलिए हमने उसको गलत कहा, तो ये गलत हो गया। साइन तो आप सब जानते ही हैं, साइन फंक्शन तो साइनोसोइडल होता है। इसमें तो बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज होगी कि ए की वैल्यू यहां रख लो, बी की वैल्यू यहां रख लो, आप देखोगे कि साइन बी की वैल्यू ज्यादा हो गई, साइन ए की वैल्यू कम हो गई। 3a इज ग्रेटर देन 2b, आई होप यू गाइज नो दैट्स वे वी आर एबल टू डिफाइन दिस। इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? कैन वी हैव सम यस? इफ रियली यू हैव लर्न समथिंग विच इज गोइंग टू बी ऑफ योर यूज, जस्ट से यस। ओके ओके, आई कैन टेल यू गाइज, if you're really good at what we have done today, 70% algebra problem is over, 70%, but logic should be there. Function kya hota hai, life ke logic aur function mein koi difference nahi hota. Koi aadmi sahi tabhi jab jeevan bhar sahi. Agar tumko sach mein sahi banna hai, hamesha sahi rehne ki koshish karo. It's a creating your brand. I can tell you, don't take it your life easily. Don't behave notoriously in front of anyone because people will create your image. Image ke liye jeevan lag jata hai. Always try to do things which you want people should know about you. Aur jab tum management or leadership role ki taraf agar aap jana chahte ho, really I want a role models to come out. Bahut sare log hain jo bade casual hain. They're not serious about their image. They say anything. For fun, they say, started saying anything. I see, fun का मतलब, मजे का मतलब जरूरी नहीं है कि उल्टा सीधा ही बोलना। मजे का मतलब अच्छा लाइफ जीना, अच्छे लोगों के बीच में रहना, going to the places, achieving something. भाई वो मजा थोड़ी होगा आपको बकवास करके, जो मजा when you get a success of it, when you enjoy, when you have a joy with you. So being a good person is a one thing which algebra says, be in the limit.
अपने लिमिट के बाहर जाना नहीं, अदरवाइज यू विल बी नॉट बी टेस्टेड इन अ बेटर वे. ट्राई टू एक्सटेंड योर लिमिट सो दैट यू बिकम अ बेटर पर्सन. सो दैट्स इज इट फॉर द अलजेब्रा फ्रॉम माय साइड. आई विल एंड माय क्लास हियर. थैंक यू वेरी मच. Thank you very much, those who stayed, 45 of you. We started with 67 and now is 45. So 22 drops out. Okay, anyhow, it's a good number for me. Thank you very much. Thank you. I will share the PDF. I'll make a PDF. I'll share with you all of you. I have recorded this session. Recording will also reach to you. It will come to you. I have recorded the entire session. Thank you. Yes, we'll do.